हेलो एवरीवन। जो हम एक साथ जो जितने सारे टमाटर लाते हैं तो हम इन्हें डीफ्रीज़ कर देते हैं। उसके बाद हमें इसे अगर यूज़ करना हो और इसे स्किन पील करनी हो तो हम इसे पहले पानी में रखेंगे एक बोल में, और इसे हम कर देंगे माइक्रोवेव। थोड़ी देर माइक्रोवेव में रखेंगे तो ये एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे और इसे इजीली पील कर सकते हैं हम। इसे माइक्रोवेव किया तो आप देख सकते हैं कि ये सॉफ्ट हो गया है और ये इजीली पील आउट हो रहा है। देखिए, ये है आज की हमारी वीडियो। थैंक यू।